ये बारिश हो रहा है और ये बज रहा है रात का 3:30। ये चाहे रात बोलिए या फिर इसको सुबह बोलिए, ये मेरा गाड़ी ये भी भीग रहा है, इसके साथ हम भी भीग रहे हैं और सारा रात जो है ना सो रहा है, सब आदमी सो रहा है। क्या नसीब है मेरा। ना जाने इस तरह और कितना दिन हमको झेलना पड़ेगा। देखते हैं।